हेलो दोस्तों, आज हम बताएंगे टैबिट कैसे सेट करते हैं। और आप पहली बार मेरे चैनल पर नए आए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को एंड तक देखें, तभी आप कुछ सीख पाएंगे। पहले हम इसको सेटिंग पे रखेंगे। देखिए, पहले इसको टाइमिंग पे रख लेंगे। ये आपकी टाइमिंग आ गई। और फिर उसके बाद हम टैबिट को चेक करेंगे। टैबिट में इस साइड में जो है ना, प्ले आना चाहिए हल्का हल्का। इसके ऊपर नहीं आना चाहिए, ऐसा ऊपर को नहीं आना चाहिए, नहीं तो आवाज़ करेगी, नॉइज़ करेगी। ये देखिए, हल्का सा है, जिस वजह से ये नॉइज़ कर रहा है, आवाज़ कर रहा है टैबिट। तो हम इसको कैसे सही करेंगे, इस सेटिंग 0.7 तक ही रखेंगे। तो हम ये ऐसा पाना ले लेंगे और एक ये ऐसा पाना आएगा। पहले हम इसको इस तरह से रखेंगे और इसको पाने से, देखो मैं करके बता रहा हूँ, ये पाने को ऐसा पकड़ लेंगे, पकड़ के फिर नट को लूज़ करेंगे और उसके बाद अपने हिसाब से टाइट कर देंगे। ऊपर में प्ले नहीं आना चाहिए, साइड में प्ले आना चाहिए। ध्यान रखें, इसकी सेटिंग 0.7 तक। इस तरह से हम इसको लूज़ कर लेंगे और फिर ये हल्का सा घुमाएंगे और ये हमारा टाइट हो गया। ये देख सकते हैं, अभी ऊपर प्ले नहीं है। इसी तरह से नीचे का भी सेट कर लेंगे, इसको भी ऐसे ही देखेंगे। पहले टाइमिंग को रखें, इसको टाइमिंग पे, जैसे ये टाइमिंग पे रखा है। और फिर इसको चेक करेंगे, प्रॉब्लम है तो इसको सेट करेंगे। कभी कभी क्या होता है, ये जो नट रहता है ये स्लिप हो जाता है, जिससे टाइट नहीं होता है। तो ये नया मिलता है पार्ट के साथ, तो वो भी डाल सकते हैं, चेंज कर सकते हैं। साइलेंसर की साइड के टैबिट को 0.7 से ज़्यादा लूज़ रखें, हल्का ही लूज़ रखें, नहीं तो इंजन ओवरहीट होएगा।